અમદાવાદમાં બાર જૂને થયેલા પ્લેન ક્રેશ બાદ આજે પ્રધાનમંત્રીના અગ્રસચિવ ડૉક્ટર પી કે મિશ્રા અમદાવાદ આવી પહોંચ્યા છે તેમણે અમદાવાદ સિવિલ હોસ્પિટલની મુલાકાત લીધી હતી અને સમગ્ર ઘટનાક્રમની વિગતો સમજી હતી એરક્રાફ્ટ એક્સિડન્ટ ઇન્વેસ્ટિગેશન બ્યુરોના ડિરેક્ટર જનરલે તેમણે સમગ્ર ઘટના વિશે વિગતવાર જાણકારી આપી હતી ત્યારબાદ પ્રધાનમંત્રીના અગ્રસચિવ ડૉક્ટર પી કે મિશ્રા ગાંધીનગરમાં એફએસએલ પહોંચ્યા હતા જ્યાં તેમણે ડીએનએ ટેસ્ટિંગની કામગીરી નિહાળી હતી हम अभी डायरेक्टरेट ऑफ फॉरेंसिक साइंसेज की लेबोरेटरी के पास मौजूद हैं ये बिल्डिंग है गांधीनगर में जो डायरेक्टरेट ऑफ़ फॉरेंसिक साइंस है इसी बिल्डिंग में डीएनए की टेस्टिंग चल रही है फॉरेंसिक एक्सपर्ट्स हैं उनको काफ़ी मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है डी एन ए कलेक्ट करने में और उसके बाद उनकी उनका प्रोफाइल मैच करने में और ये जो प्रक्रिया होती है बहुत लंबी प्रक्रिया होती है कई बार इसको अलग अलग लैब्स में किया जाता है जहाँ पर एक बार एक जगह डी एक्सट्रैक्ट किया जाता है फिर इसका क्वान्टिफिकेशन करने की जरूरत तो है, uh, है, है, है। uh, चुके हैं और कई सैंपल्स जो यहाँ टेस्टिंग uh, के लिए पहुंचे हैं उन्हें मैच कराया जा रहा है उनके परिजनों को उसके बाद इसकी जानकारी दी जा रही है uh, परिजनों के भी सैंपल्स कलेक्ट करके यहाँ पर रखे जा रहे हैं ताकि uh, जैसे जैसे uh, जो लोगों की जान गई है उनके सैंपल आइडेंटिफाई हो जाए उसके बाद उसकी मैचिंग कराई जाए और उनके पार्थिव शरीर को उनके रिश्तेदारों तक पहुंचाया जा सके कैमरा पर्सन लक्ष्मण राजपूत के साथ मैं में मेघना देव डी न्यूज गांधीनगर गुजरात